क्या आपको लगता है कि मंदिर की घंटी सिर्फ भगवान को जगाने के लिए है? बिल्कुल नहीं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा साइंस है। जब एक सही साइंटिफिक घंटी बजती है, तो उससे एक तेज आवाज निकलती है जो 7 सेकंड तक गूंजती है। यह गूंज हमारे शरीर के सातों हीलिंग सेंटर्स को एक्टिवेट कर देती है। साइंस कहता है कि घंटी की आवाज हमारे लेफ्ट और राइट ब्रेन को एक साथ सिंक कर देती है, जिससे सारे फालतू विचार गायब हो जाते हैं और हमारा फोकस बढ़ जाता है। हमारे पूर्वज सिर्फ धार्मिक नहीं, सुपर साइंटिस्ट्स थे। अगर गर्व है तो कमेंट में जय सनातन जरूर लिखें।